हेलो। हाँ हाँ मम्मी, बोल तो रही हूँ। मेरा दोस्त एक डिप्रेशन में चला गया और एक आईसीयू में चला गया। हरामजादे, मैं तुझसे पहले ही कह रही थी तू भी पढ़ ले, कहीं ना कहीं चला ही जाता उनके साथ। पढ़ने लिखने से ना गए वो। सरकार इतनी पागल थोड़ी है अनपढ़ों को भेजेगी। तू मेरी सुन, हाँ। वो डिप्रेशन में गया, तुझे उससे ऊपर जाना है। तुझे भी अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है।